सत श्री अकाल दोस्तों, अपने चैनल पर नवे आए अपने चैनल को सबसक्राइब कर दो तो घंटी वाला बटन दबा दो। ये ट्रैक्टर पक्या हुआ पंजाब नंबर बरनाला स्वराज 855 FE। बहुत सोहना ट्रैक्टर है जी, 2010 मॉडल है जी। ट्रैक्टर की कंडीशन देख सकते हो। ये अरबस PTO के आ गया जी। मीटर देख सकते हो, 3850 घंटे चलिया हुआ जी खेती जी। सो बहुत साफ आ। एक क्लॉस्कर इंजन आ गया जी। बिचों सो देख सकते हो, बहुत साफ है जी। मुरले टायर देख सकते हो गुड़ियर ते, पिछले टायर भी गुड़ियर ने 14/9/28 के रिकॉर्ड देख सकते हो। डंडा ट्रैवल समेत है जी। ये 6 चीरी आ गया जी। मरगाटा देख सकते हो, बहुत साफ है जी। दूजी साइड देख सकते हो, चक्के बहुत साफ पै ने जी। नीचे देख सकते हो, पूरा साफ ट्रैक्टर है जी। कोई ट्रैक्टर की टुट भज नहीं हैगी। हिस्से का रंग देख सकते हो, ये बरनाला एरिए के खड़ा जी। ਇਹਦਾ रेट बाई ने 3,90,000 रुपये रखा गया। बाकी मौके पर घट किया जाऊगा। धन्यवाद जी।